Hello everyone, my name is Dr. Riya Mishra. I am a PG student from the Department of Neurophysiotherapy of Tehna Physiotherapy College. 29th October is celebrated as World Stroke Day. On this occasion, we have with us Mr. Sujit Salian. Mr. Sujit had suffered from a stroke in the month of May this year, that is 2023. He is here to speak about his experiences and the challenges that he faced post-stroke and how has he been overcoming them. Welcome, Mr. Sujit. Thank you. So, can you tell us a little about yourself? My name is Sujit Salian. I am 47 years of age. I was working as an accountant with a shipping company. So, when this stroke happened, means I was at home only, and it happened in the night at 3 a.m. And I was not knowing when I suffered a stroke. I had gone to washroom, and suddenly the hand wash fell down. So when I came back, my wife felt that the hand fell on her and she felt that something was heavy. So when she looked, means my face was showing some signs of stroke. But basically, I had never heard. I have been a family. Nobody had stroke, and I have not heard of anything about stroke. So I did not have and did not know any symptoms of this stroke. So I had not heard from anybody what are the symptoms when you get a stroke. Okay. So before we talk about stroke, can we talk a little about how your life was earlier before you had a stroke? So you said you were an accountant in the shipping company. So what were your work hours? What exactly were you doing? Basically, it's a desk job. So I used to start my work early in the morning by 8 a.m. Till late in the night. Okay. Basically, I used to work around 12 to 14 hours. 12 to 14 hours. In a day. So every time, basically it was worst desk job only. So one of the reason of the stroke may be because I used to work late night also, and that's Saturday, Sunday, all weekdays. So was it ki itna kaam zyada tha ki aapko 12-14 hours karna padta hai? Like, were you pressurized to fill some targets or something? No, our work is like that only at the office. Okay. Because there was shortage of staff also, one of the reasons. So there was people were, that time there were 3 people short there. Okay. So the work was filled by me, our colleagues. Okay. So one of the reason was that work pressure was more. Work pressure. Yeah. And since how many days or months was that work pressure consistently more? Or was it like on and off? Or you always had that kind that of pressure? Time work was there. But when the staff were less, so work was more. Because suddenly we had to share the work between us. So work pressure was more. Normally it's normal. Means it was going good. But because of the shortage of staff, the work pressure increased. Okay. And that's the reason. Okay. And how else would you spend your time, like free time? Would you go out with family? Yes, anything that you enjoy doing, you took out time for that? Before stroke. Before stroke means I used to go for annual leave twice a year. Twice a year. Yeah. But after stroke, I was not able to. So how many of you are there in your family, like how many members? When stroke happened, we have 4 people were there. My wife, my son and my daughter-in-law. Okay. They were there at that time. Okay. And when stroke happened, they took me to nearby hospital in Belapur only. So there was negligence from the doctor's part and the hospital part also. So that was the reason. Means a day before also, means I was feeling few days before only, because I was something was wrong with my balance. So I had many days before? Means on and off, means maybe a month before also I had. You felt feel that there was something wrong. Means I was losing my balance. Just hand balance. Okay. But so I went to see the doctor and he tested me. And he said everything is all right. Okay. There is no issue. You can. So I told him, if you want, I can get admitted and get the whole job body checkup. But he said that everything is no need to get admitted and nothing. Okay. And
it was on Saturday, and I suffered stroke on Monday okay. night. So Saturday the doctor, you went to the doctor but yeah. you were told he everything is fine. Normal. Mm-hmm. There is no issue. Okay. So on Monday night it happened. So within 1 day it happened. Okay. So the symptoms was there. But I did not realize that this was a symptoms for, because I was not knowing that these are the symptoms of stroke. Okay. Did you have any history of blood pressure or sugar before? No, basically I was suffering from DVT. DVT. Okay. So during lockdown I suffered DVT, and the DVT relapsed 1 year after also. Okay. So one of the reason was there was clot on my left leg. Okay. And on that day, when the stroke happened, the clot moved to head, right. And that on the left side means the stroke happened. Okay. So on the MRI, it showed that blood clot had moved to the head. Yeah. Okay. So on the day of stroke, so your wife was the first to notice. Yeah. Right. So you came to the hospital. You got admitted. Yeah. So the doctors, how did they approach you? What did they tell you? Basically, they told that they also did not realize that I had suffered a stroke. Mm-hmm. They told that it seems that it's a stroke, but you have to do MRI scan. Mm-hmm. But when I went to the hospital, the MRI scan was not working that day. Okay. So on Monday morning. So for that, they had to take me to another hospital for doing the MRI. They only arranged the hospital, not arranged the MRI. Okay. So in another hospital, and after the MRI scan, they started the treatment. So MRI was done at 11 o'clock. I suffered stroke at 3 a.m. in the morning, and MRI was done by 11 o'clock. Mm-hmm. And the report came by 11 o'clock. Mm-hmm. So there was time gap. Mm-hmm. So normally people say that when stroke happens, means within 3 hours it can be recovered. Mm-hmm. But in that, everybody failed. Frankly speaking, it failed. Means doctors also failed. And they also did not realize that injection has to be given. So it was failure from all the part. It was, means basically, ignorance from my part, and I also did not realize that I will suffer stroke, because I felt that I was fit. But that was the ignorance from everybody, okay? Mm. That's it. So after the MRI report, the doctor, when they told you that you had suffered a stroke, yeah. Your wife was there with you? Yeah. Was your son also present? So both were there. Okay. So what was like the reaction of your family members? But they were shocked, because they did not expect me to suffer a stroke, because, and they also not know me, what will be the issue, mean what will happen to me. Because, right. Yeah, but they were there, but they admitted me in hospital, and I was there in hospital for 3 days. Hmm. And they started rehabilitation on the second in or third the day in the hospital. Yes. So there was no medicine, nothing was there, just blood thinner was given. So, and they were told that after physiotherapy I will get all right. Okay. So the doctors told you ki aage chalke kaise hone wala hai. What are the issues that you might face? They told after physiotherapy I will be alright, means I will be able to do all the normal routine work. Okay. But there was issues, means basically afterwards I realized, means my hands, there was no strength on my hand, my leg, means everything I need rehabilitation for walking, for lifting the hand and everything. Okay. Right. And basically most of the issue was started with, I started walking within 2-3 days, means after rehabilitation, after starting the physiotherapy, and because the shoulder muscles were weakened, so there was pain in the shoulder, and gradually it increased day by day. So one of the reasons which is taking me to recover time, because my shoulder pain is there. One of the reason is, once my hand shoulder pain reduces, maybe I can do my normal work. Yeah. So on the day of discharge from the hospital, so did you and your family members discuss ki haan ghar ja ke aise karna rahega, ye arrangements karne rahenge, maybe financially or other sort of arrangements in the house
so that it is easier for you to move around apne activities karna. Yes, so did you have that discussion? Yes. Was there any confusion or anything? Lots of things. Means financially okay. Means the office, my office was taken good care of because okay. There was medical and everything was there. They took every care of the financial part and they supported in everything. Basically family support was very good. Mm-hmm. Son, wife also left the job and she was working. Okay, and okay. Son also stayed back because he was in shipping. Mm-hmm. So he stayed back for maybe 6 months. Mm-hmm. He did not join office because he also was there with us. Mm-hmm. To support. So financially means okay, work side, office was doing good, means office supported and family also supported nicely. Okay. So from the hospital jab first like aap ghar gaye to first reaction kya tha aapka, how were you feeling? I was relieved. Me basically when you reach home you feel that you good. Mm-hmm. That feel good factor was there, but mm-hmm. I was not knowing that rehabilitation will take so many time. Right. One of the reason was that hand problem was there. I started walking after coming back, means from the day when I started walking, coming from hospital, my physiotherapist was still in same building, so he started practicing the walking and there was person, they started helping me to how to do the work, walking and all those things. And we had kept one for a person, staff known as home nurse, so he was there to do the washroom thing, all the things. Mm-hmm. So at present also I need help in washroom and going to the washroom and bathing. Mm-hmm. All those things I can eat on my own. I can sleep was an issue because of pain I was not able to sleep properly. Mm-hmm. So now I am able to sleep properly, but okay, but I can't do most of the things. Mm-hmm. Going to bathroom, yeah, market, anything I can't do because mm-hmm. I can't walk, means lots of walking can't be done from because I get tired. Okay. Any of your family members like or somebody you know has suffered from a stroke jinse aapne baat kiya to know how it goes aage kya hota hai basically main kisi se aise family member kisi ko stroke hua nahi tha. Mm-hmm. To mujhe pata nahi chala ki koi agar kisi se baat kiya hota to malum rehta tha ki stroke ke sath kya hota hai. Mm-hmm. Ki kisi ko realize nahi kiya ki kya kya कैसा डिफिकल्टी हो सकता है वो पता नहीं चला. Hmm. तो अगर क्योंकि मैंने भी कभी सुना नहीं था, देखा हुआ था मतलब लोग जब पैरालिटिक स्ट्रोक होता तो अगर चलना. Hmm. मगर पर्सनली जब मेरे किसी को होता है तो पता चलता है क्या क्या डिफिकल्टी होते हैं. Hmm. तो ये प्रॉब्लम जब होने के बाद पता चलता है कि क्या क्या है करके. Hmm. Okay. तो घर में सबसे ज्यादा डिफिकल्टी आपको कौन सी चीजों में आई जब आप रिसेंटली आपको जब स्ट्रोक हुआ थे मई जून के मंथ्स में क्या एक्टिविटीज में आपको सबसे ज्यादा डिफिकल्टी फेस हुआ देन इवेंचुअली कैसे आपने वो चीजों को लर्न किया. सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो वॉशरूम जाने के विदाउट हेल्प जा नहीं सकता मैं मतलब और बात स्नान करने में भी विदाउट हेल्प नहीं कर सकता खुद से नहीं कर सकता. Hmm. तो ये एक चीज है मतलब कुछ कर नहीं सकते है विदाउट हेल्प में कुछ मतलब. Hmm. चाहिए किसी न किसी हेल्प चाहिए इवन पैंट शर्ट जो भी शर्ट पहने. Hmm. जो भी उसको भी हेल्प चाहिए. Hmm. तो ऐसा है कुछ कुछ चीज है जो मतलब रिस्ट्रिक्ट अभी भी रिस्ट्रिक्ट करते हैं. Hmm. उसका टाइम लगेगा मतलब ऐसा. Okay. तो घर में आपको कुछ मॉडिफिकेशन करने पड़े लाइक रेलिंग्स या फिर रेजिंग द टॉयलेट सीट. नो नो नहीं चल विदाउट हेल्प कोई पकड़ा तो मैं चल देता हूँ ऐसा. Hmm. एट प्रेजेंट वो प्रॉब्लम नहीं है वॉकिंग कुछ प्रॉब्लम वॉकिंग कर लेता खुद से. Hmm. विदाउट हेल्प भी कर लेता हूँ नो प्रॉब्लम दैट्स नॉट इशू. Hmm. बस वही आज दो तीन चीजें जस्ट वॉशरूम ये सब चीज के थोड़ा इश्यूज हैं. Okay.
तो अभी बिल्डिंग्स में कैसे लाइक नेबर्स होते हैं, कुछ हमारे फ्रेंड्स होते हैं, तो उनके साथ आपका इंटरेक्शन पोस्ट स्ट्रोक हुआ? हाँ, कुछ ऐसा था, कुछ हेजिटेशन था लोगों से मिलने में या उनसे बात करने में? बेसिकली थोड़ा अवॉइड कर सकते हो, क्योंकि एक ये रहते हैं कंसर्न लोगों को, अरे क्या होगा, मतलब ये चलते फिरते लड़का है अचानक कैसे हो गए, तो वो दिखाते हैं कि यहाँ बहुत मतलब सबको फील होता है ओके, तो एक है कि मालूम पड़ता है कि हाँ मतलब गुड इसमें है कि हाँ हेल्प करते हैं, कुछ हेल्प है तो बुलाते हैं, वो सब है, हेल्प है, कुछ वो प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो आप अवॉइड करते हो लोगों से? नहीं, मिलता है ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं, सबसे मिलता हूँ मैं ऐसा, सिर्फ इतना कि जाता नहीं किधर के, जाने के लिए किधर जाना तो मुझे किसी ना किसी हेल्प लगता है ऐसा, फैक्ट्रीज घर वाला भी थोड़ा सोचते हैं कि अगर मैं अकेला जाऊंगा तो अगर किधर लग गया गिर गया तो फिर हेल्प लगे, क्यों ऐसा बोलते हैं कि अगर एक बार कुछ रिकवर नहीं हुआ तो फिर वापस ज्यादा हुआ तो और ज्यादा टाइम लगे रिकवर होने के, उसके लिए थोड़ा मैं भी कुछ अवॉइड करता हूँ, अकेले जाता नहीं किधर तो विदाउट हेल्प नहीं जाता हूँ ऐसा, जस्ट फॉर सपोर्ट के लिए कोई ना कोई साथ में रहता है मेरे साथ। तो अभी थोड़ा आपका फिजियोथेरेपी आपके ट्रीटमेंट के बारे में थोड़ा बात करते, तो आपने फिजियोथेरेपी कभी स्टार्ट किया हॉस्पिटल से आने के बाद? फिजियोथेरेपी मेरा फर्स्ट डे से स्टार्ट हुआ था, जिस दिन मैं हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हुआ तो मेरे बिल्डिंग में मेरे फिजियोथेरेपिस्ट रहते हैं, तो फर्स्ट डे से वो आना चालू किया था, तो फिजियोथेरेपी मेरा कंटिन्यू सर्विस 5 मंथ से चल ही रहा है, तो फिर उसके बाद मैं हॉस्पिटल में विजिट करता हूँ, तो उधर भी मैं फिजियोथेरेपी चलता है, तो तिरना में चलता है मेरा फिजियोथेरेपी, तो उसमें रिकवरी है, अच्छा है, मतलब इम्प्रूवमेंट दिखता है, स्लो है, मतलब टाइम लगता है, क्योंकि एक वन ऑफ द रीजन मेरा स्लो है कि शोल्डर पेन की वजह से मेरा रिस्ट्रिक्शन हो गया, तो हो जाएगा, मतलब रिकवरी दिख रहा है, अच्छा दिख रहा है, मगर वो टाइम लग रहा है, कुछ कुछ एक्टिविटी नहीं होता है, वरना तो मतलब एक हैंड की वजह से थोड़ा रिस्ट्रिक्शन लग रहा है बस, बाकी तो और कुछ नहीं, ठीक है, ओके। कैसा रहा है आपका ये रिहैबिलिटेशन प्रोसेस, मतलब मेंटली या फिजिकली आपको क्या क्या चेंजेस कैसे दिखे, मतलब वो चेंजेस जब आते थे हाउ डिड यू फील, डिड यू एक्सपीरियंस सम डिसअपॉइंटमेंट जब अगर डिले होता है? बेसिकली डिले क्योंकि एक्सपेक्ट नहीं था कि इतना टाइम लगेगा, ये कि ऐसा लगता था कि हाँ 2-3 महीने ठीक हो जाएगा, कि जो भी बोलता है कि हाँ तुम्हारा रिकवरी अच्छा, तो ऐसा लगता है कि 2 महीने ठीक हो जाएगा, 3 महीने ठीक हो जाएगा, मगर नहीं हो रहा था, जब 5 मंथ्स होता है तो फिर डिसअपॉइंट होता है, क्योंकि घर पे भी एक्सपेक्टेशन रहता है, फैमिली मेंबर्स का एक्सपेक्टेशन रहता है, क्योंकि सब कुछ डिपेंडेंट रहता है इतना टाइम से, तो फिर सबको डिसअपॉइंटमेंट होता है कि कभी होगा करके, एक कंसर्न रहता है, ऐसा नहीं कि उनको ही पता है कि टाइम लग रहा है, मगर डिसअपॉइंटमेंट होता है, तो एक फील होता है कि कभी होएगा करके, और कितना टाइम लगेगा कि वो भी अभी भी पता नहीं चलता है, कब तक 2 महीने लगे, 3 महीने लगे, 6 मंथ्स में, अब तक वो पता नहीं चलता है कभी होएगा, पर इम्प्रूवमेंट से दिखता है, इम्प्रूवमेंट है, मगर कभी होएगा, एटलीस्ट अकेले मुंह कर, कभी मुंह कर कुछ एक्टिविटी कर, वो है इंडिविजुअली मैं कुछ नहीं कर सकता एट प्रेजेंट, वो है। तो ये फैमिली में आपका डिस्कशन होता है कि हाँ कितना टाइम लग रहा है? घर पे होता है कि उनको ऐसे है कि कभी होगा, मतलब कि उनका भी बहुत सारे एक्टिविटी रुक जाते हैं ना, कि मेरे वजह से कि अकेले नहीं जा सकते लोग, मतलब मेरे को छोड़ के नहीं जा सकते, उनका एक डर रहता है कि अगर मैं अकेला घर पे रहूंगा कुछ हो गया तो कोई नहीं है तो फिर क्या होगा, तो सबका कंसर्न रहता है कि उनका सबसे वो बराबर कि अगर मैं गिर गया तो अगर कुछ हो गया तो फिर कोई नहीं है तो फिर उनको एक वो हो जाता है कि मैं अकेले जा पाऊंगा कि नहीं जा पाऊंगा, वो एक डर रहता है उनको, उसकी वजह से लोग मेरे को कभी छोड़ के नहीं जाते, या किसी को बिठा के जाते ऐसे, वो सब है। तो व्हाट इज योर रिएक्शन टू दिस, मतलब ये डिस्कशंस, या क्या आप खुद अकेले लाइक बैठ के सोचते हो? होता है, फील होता है, मतलब ऐसा एक्सपेक्ट लगता है कि हाँ ठीक हो जाएगा, और वो क्योंकि टाइम पीरियड फिक्स नहीं कर सकता, कभी है एक मालूम पड़ता है कि हाँ इम्प्रूवमेंट आ रहा है, मगर 1 महीने 2 महीने पता नहीं चलता, तो वो एक है थोड़ा कंसर्न होता है कभी कभी, अरे ठीक हो जाएगा, क्योंकि ऑफिस वाले भी एक सपोर्ट कर रहे हैं, ओके वर्क लोड दे रहे हैं, वर्क प्रेशर दे रहे हैं, मगर एक टाइम तक उन लोग भी वेट करेंगे, ऑलमोस्ट अभी 6 मंथ्स हो गए, 5 मंथ्स हो गए, तो 6 मंथ्स ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम 6 मंथ में लोग वेट कर सकते हैं, उसके बाद का वो भी एक है कि कंसर्न है कि वो लोग
रखेंगे नहीं रखेंगे वो भी नहीं पता है, क्योंकि कंपनी बोल नहीं सकते कभी लोग कि वो इतना वेट नहीं करते, बेसिकली कोई वेट नहीं करेंगे कोई भी ऑफिस में इतना लॉन्ग लाइफ लॉन्ग मतलब 6 मंथ वन ईयर वेट नहीं कर सकते प्रैक्टिकली स्पीकिंग नोबडी विल वेट राइट। तो वो एक है कंसर्न कि अगर जॉब अगर गया तो क्या हो सकता है, मतलब ऐसा कि जो फिर कमिटमेंट्स रहते थे फिनेंशियल कमिटमेंट से वो कैसे हो वो प्रॉब्लम है। तो व्हाट वुड यू से वर द पॉजिटिव्स ऑफ योर रिहैबिलिटेशन, क्या अच्छा लगा, हाउ डिड इट हेल्प यू? रिहैबिलिटेशन में वही था कि एक सीख मिल गया कि मतलब रिकवर हो सकता है कंटिन्यूस, थोड़ा ज़्यादा प्रैक्टिस करना पड़ेगा इम्प्रूवमेंट के लिए, एकदम फिक्स नहीं हो के रिलैक्स होकर नहीं बैठने कि आज या कल होएगा, मतलब कंटिन्यूस कीप ऑन वर्किंग ऑन कुछ भी एक्टिविटीज पे, रिलैक्स होकर मत बैठो, टाइम लगेगा मतलब नीचे ऐसा एक्सपेक्टेशन है कि 2 महीने 3 महीने 6 महीने नहीं होएगा, उसका टाइम लगता है एवरी एक्टिविटी का टाइम होएगा, एक टाइम लगेगा मतलब इट्स टेकिंग टाइम, तो ठीक हो जाएगा ऐसा है। एक है कि पॉजिटिव है कि छोड़ता नहीं मैं, ओके फिर भी मुझे भी लगता है कि हो जाएगा मगर कभी होएगा वो फिक्स नहीं बोल सकते हैं। ये फिनेंशियल अगर एक सपोर्ट रहता है ना कि मेरा ऑफिस से भी सपोर्ट मिलता है घर से भी अच्छा मिलता है तो फिर कैसे उसको रिव्यूल ज़्यादा हो रिकवरी हो जाएगा, जो मिल रहा है प्रेजेंट कुछ ये नहीं है मगर वो कंसर्न रहता है हमेशा बैकअप में रहता है अगर मैं मेरा जॉब नहीं रहेगा या कोई ओके वो एक एवरी टाइम रहेगा कि कुछ ना कुछ डर रहेगा कि 6 मंथ्स के बाद में मैं बोल नहीं सकता ना कि अगर जॉब नहीं है तो क्या होगा, क्योंकि उसका भी ड्रॉबैक्स है कि अगर जॉब नहीं रहेगा तो क्या होगा। तो अभी पूरे 6 मंथ्स 5 मंथ्स ऑफ योर रिकवरी जर्नी, व्हाट आर द थिंग्स दैट यू आर ग्रेटफुल अबाउट कि हाँ ये है तो दैट इज व्हाई यू नो मेरा रिकवरी हैज बीन गोइंग ऑन, आई एम हैप्पी दैट आई हैव दिस इन माय लाइफ। बेसिकली वन ऑफ द रीजन वाइफ इज वेरी सपोर्टिव, फैमिली इज वेरी सपोर्टिव, मींस नोबडी इज पुटिंग प्रेशर, ओके कभी कभी गुस्सा हो जाता हूँ मगर फिर भी ओके उन लोग भी समझता है कि इरिटेट होता है क्यों होता है, मतलब इरिटेट हो जाता है लोग कि जब कुछ चीज नहीं होता है तो फिर इरिटेशन आ जाते हैं, मगर ऐसा नहीं कि लोग सपोर्ट नहीं कर रहे, सपोर्ट कर रहे, अच्छा सपोर्ट कर रहे हैं, सब चीज के हेल्प करते हैं, ऐसा छोड़ते नहीं मतलब वो सब है। घर का आदमी जैसा हेल्प करते ना ऐसा है तो एक सपोर्ट मिल जाता है कि हाँ कि वो भी लोग भी छोड़ते नहीं कि हाँ ज्यादा एक्स्ट्रा सपोर्ट ये करते प्रेशर डाल के मतलब करवाते काम जो भी है वो गुड करते हैं, मतलब हाँ ठीक होना चाहिए करते, उनको पता है कि होना चाहिए करते उसके लिए वो अच्छा है। एंड इज देयर एनीथिंग जो आपको लगता है ये मिसिंग है या शायद ये सपोर्ट या ये चीज पहले होता तो शायद आज ये नहीं होता या मेरा रिकवरी इतना स्लो नहीं होता? हाँ थोड़ा ऐसा कुछ वन ऑफ द रीजन वो होता है नॉलेज नहीं है जैसे थोड़ा ज्यादा अगर मालूम होता है इसका स्ट्रोक का जैसे हार्ट अटैक होता है तो पता है कि चेस्ट पेन होता है या हाथ में पेन हो जाएगा या स्वेटिंग होगा, तो स्ट्रोक में ऐसा कुछ पता नहीं चला था क्योंकि ऐसा नॉलेज ही नहीं था बेसिकली, अवेयरनेस नहीं था, अवेयरनेस अगर रहेगा तो किसका भी बच सकता है क्योंकि मेरे को भी मुझे मालूम नहीं था कि ये मतलब बना था स्ट्रोक का ये साइंस है करके मुझे भी पता नहीं था कि मैं डॉक्टर के पास गया तो फिर उन्होंने भी वो नहीं किया कि नहीं तुमको स्ट्रोक का कुछ साइंस दिख रहा है वो भी नहीं बताया, तो अवेयरनेस और बहुत सारा चीज के नेग्लिजेंस थे बोल सकते तो उनसे मिस हो गए सब कुछ मिस हो गए, तो मतलब मैं सफर किया था जो जिसको होते हैं ना उनका सफर मतलब उनका फैमिली उनको और उनका फैमिली सफर करते हैं, चाहे कुछ भी मेडिक्लेम में कुछ मेडिक्लेम एवरी टाइम सपोर्ट नहीं करते क्योंकि मेडिक्लेम का कुछ कुछ क्लॉज होता है जैसे आफ्टर डिस्चार्ज 60 डेज के बाद लोग भी क्लेम्स नहीं देते हैं, तो वन ऑफ द रीजंस में कितना भी मेडिक्लेम करेगा तो उसका नहीं 60 डेज में आप रिकवर नहीं हो सकते फिजियोथेरेपी मतलब right. तो वो एक है कुछ फाइनेंशियली वो एक है कि इफेक्ट करेगा फिजियोथेरेपी का भी इंक्लूजन होना चाहिए इंश्योरेंस।
इट इंक्लूडेड अगर क्या है कि उसका भी डिस्चार्ज का क्लॉज है जिसमें 60 डेज का लोग क्लेम दे विल नॉट सेटल, तो फिजियोथेरेपी आप बोल नहीं सकते कि 6 मंथ लगेगा 1 ईयर जाएगा, तो इंश्योरेंस कंपनी इज नॉट पेइंग दैट. ओके, दैट इज वन ऑफ द रीजन. में का 15 लाख लगेगा 20 लाख का पॉलिसी लेकिन मगर नहीं होएगा, तो क्लॉज को थोड़ा चेंज करना पड़ेगा उनका जो भी है. सो नाउ यू ऑल्सो सेड कि आपको ये वर्क प्लेस का बहुत प्रेशर रहा है, मतलब वो भी शायद एक फैक्टर है. हाँ, वन ऑफ द फैक्टर्स है, बोल सकते कि वर्क का थोड़ा प्रेशर था और थोड़ा बैठना कम, क्योंकि मेरा डीवीडी का जो ब्लॉक है तो उससे ज्यादा बैठने से प्लॉट एक जगह पे जमा हो जाता है, तो फिर उस पर मैं भी थोड़ा उसको केयरलेस हो गया. जो रिस्पेक्ट डीवीडी टेस्ट होता है, जो पीटीआई ना टेस्ट होता है, तो उसको रेगुलर करना चाहता, जो एवरी मंथ उसको करना चाहिए तो मालूम पड़ता था मेरा ब्लड का थिकनेस कितना होता है, तो वो भी मिस हो गया था. कुछ कुछ है चीज को तो सब जगह से मिस हो गया था. ब्लड थिनर चल रहा था मगर जो रिपोर्ट टेस्ट करता था उसमें मालूम पड़ता था कि क्लॉटिंग ज्यादा हो रहा करके, तो मिस हो गया था. ये सब कुछ कुछ है, नेग्लिजेंस भी बोल सकते हैं कि नेग्लिजेंस हुआ है सब जगह से, नेग्लिजेंस डॉक्टर से, नेग्लिजेंस मेरे से भी कुछ से हुआ. वर्क का प्रेशर रहता है क्योंकि वर्क अगर कोई भी ऑफिस विदाउट पेइंग ऐसा नहीं देंगे, क्योंकि आपको काम करना पड़ेगा, यू हैव टू सर्वाइव यू टू वर्क. तो ऐसा है कि और आज के इसमें है ना प्राइवेट कंपनी या जो भी एमएनसी में दे विल मेक यू वर्क, मतलब टारगेट्स यू हैव टू कंप्लीट यर, तो वो है, वो तो कोई भी ऑफिस में रहेगा ही रहेगा. ओके, दे विल पे यू बट दे विल मेक यू ऑल्सो वर्क. सो ऑफिस में अवेयरनेस होना चाहिए एवरी, मतलब मेडिकल टेस्ट होना चाहिए या वर्क प्रेशर देखना चाहिए कितना हो, वो सब रहना चाहिए था. मगर वो होपफुली सो देयर आर अ लॉट ऑफ यंगस्टर्स हु आर यू नो अंडर सो मच ऑफ प्रेशर एट वर्क प्लेस. डू यू वांट टू गिव देम एनी मैसेज? डोंट टेक टू मच स्ट्रेस ऑन वर्क एंड डू कंटिन्यू एक्सरसाइज. टेक टाइम एटलीस्ट 2 आवर्स अ डे. Do some exercise in the morning or in the evening, but just don't put too much pressure on yourself. Keep yourself fit, eat healthy. Khana apna acha khao. Right. So in this whole recovery process, as you are still on your recovery phase, is there anything that has changed, like your outlook towards your life? Your attitude towards your family members, anything that has changed post stroke, and anything that you have realized as well, like learned about life more that you would like to respect share? Respect for the family and all the others who helped. Okay. And thanks to the doctors, physiotherapists, and all, everyone who they took time to, they had patience to take time and share means. Inputs, the valuable inputs, just 100%, so patient could get recovered very fast. That's nice. So more respect towards your family. Yeah. They have been your biggest support. Yeah. Okay. So lastly, any message that you would like to give to people who have suffered a stroke or to their family members or caretakers? उनके लिए कुछ मैसेज अगर आपको देना होगा? वही तो बोलते हैं कि थोड़ा मतलब थोड़ा अपना वर्क प्रेशर या जो ईटिंग हैबिट्स थोड़ा कंट्रोल कर रख दीजिए और थोड़ा वर्कआउट कर लीजिए, तो फिर इतना प्रेशर मत लीजिए क्योंकि स्ट्रेस कभी भी किसको भी आ सकता है. तो यही करना है फिर, और कंटिन्यू चेकअप करते रहिए तो फिर अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि फिजियोथेरेपी स्ट्रोक होता है तो फिर उसमें टाइम लगता है, ऐसा नहीं कि वो कितना टाइम बोल नहीं सकते. तो यू शुड बी फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग कि पता नहीं आपको कितना टाइम लगा करके, इसका कुछ कोई बोल नहीं सकते आपको कितना टाइम लगेगा करके. तो ऑलवेज टेक केयर. एंड जिनको कुछ स्ट्रोक हुआ है, लाइक अभी जो आपके जैसे ही कुछ रिकवरी फेज में, आप उनके लिए कुछ बोलना चाहेंगे? नो, उम्मीद मत छोड़िए, मतलब फिजियोथेरेपी करते रहिए, वही तो होगा रिकवरी. टाइम लगेगा तो मगर टाइम तो हो जाएगा, ठीक हो जाएगा. हौसला मत छोड़िए, बस करते रहिए. थैंक यू.
Thank you so much. Thank you. This was Mr. Sujit Salin. Thank you, Mr. Sujit, for your time and your beautiful advices. We'll all make sure that this message spreads to more and more people. Thank you. Thanks.